पंजाब में इतनी भाई, भयंकर पंजाब में बाढ़ होने आई वाली हुई है घटना कि आप चारों सबको पता तरफ नहीं तो जानवर वीडियो बह कौन रहे हैं, तक लोग देखना भाई। चिल्ला रहे हैं, खेतों में पानी भर गया है। स्टिल एक भी वीडियो मुझे इंटरनेट पर नहीं मिली जो पंजाब अब के इस सोचा नहीं हाल था के कि बारे में पंजाब बता में रहा वैसा हूं। होगा और मेरे मुझे भाई। अभी पता चला कि यहाँ पर ऐसा सिचुएशन अभी से नहीं बल्कि 4-5 दिन से ऐसा ही हाल है। ये वही पंजाब है जो कभी किसी की मदद करने से पीछे नहीं हटा। जब जब इस देश के ऊपर मुसीबत आई, पंजाब ने हमेशा साथ दिया, चाहे बॉर्डर की लड़ाई हो या फिर भूख की लड़ाई। लेकिन आज यही पंजाब दर्द से रो रहा है क्योंकि किसानों की फसलें बर्बाद हो गई, कई सारे गाय भैंस बाढ़ की पानी में डूब कर मर गए और कई लोग घर से बेघर हो गए। मगर इतने बुरे सिचुएशन में भी वो लोग हर वो कोशिश कर रहे हैं जिससे पानी को रोका जा सके। खुद भूखे पेट है लेकिन सामने वाले को खाना खिला रहे हैं। मगर यहाँ के इस हाल के बारे में किसी भी पंजाबी सिंगर ने एक स्टोरी या पोस्ट तक नहीं लगाया, जिन्हें सर मानी चाहिए क्योंकि आज जब इन्हें हमारी और आप सबकी बहुत ज्यादा जरूरत है तो हम इनके लिए कुछ भी नहीं कर रहे हैं। हम अपना मुंह तक नहीं खोल पा रहे हैं। आज मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस वीडियो को लाइक करो या मत करो, लेकिन एटलीस्ट इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करो ताकि सबको पता लग सके। जय हिंद।